सबसे पहले मैं न्यूज़ सुपर के दर्शकों को दुर्गा पूजा की शुभकामना देना चाहूँगा और ये हमारा ऐसा उत्सव है जो हमारे जनमानस में उमंग और एक शांति का प्रतीक है और हमारी उल्लास के साथ मनाते हैं तो आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएँ और आज जो प्रफुल गेट खोला गया है हमारी ये बहुत ही सुविधाजनक होगी टिकटिंग सिस्टम को फैसिलिटेट किया गया है इसमें जो हमारी अट्ठारह काउंटर हो गए जिसमें करीब 28 शिफ्ट होगी उन 28 शिफ्ट के आधार पर हमारा जो पैसेंजर वहाँ थोड़ी परेशानी में रहता था तो प्रफुल गेट खोलने के बाद में वो आसानी से टिकट ले पाएगा और फैसिलिटेट हमने किया है क्योंकि तकरीबन हमारा जो है डेढ़ लाख का यहाँ पर टिकटिंग है पर डे का और फुटफॉल जो देखा जाए तो वो करीब 10 से 12 लाख का है उस फुटफॉल को देखते हुए और टिकटिंग चीज़ को स्पेसियस बनाने के लिए प्रफुल गेट को खोला गया है अभी जो है दुर्गा पूजा के दौरान हम जैसी जैसी रिक्वायरमेंट हुई टोटल हमारे नौ काउंटर्स हैं नौ काउंटर्स में अभी हमने तीन खोल दिए हैं तीन खोलने के बाद में जैसे आवश्यकता पड़ेगी अष्टमी को सप्तमी को नवमी को तो हम और इसमें खोलते रहेंगे और उसके साथ साथ जो बड़ी चीज़ हुई है कि ए और एम यू टी एस दोनों वहाँ पर उपलब्ध रहेंगे ताकि किसी तरीके की कि अगर भीड़ बढ़ती है तो काउंटर से भी आ, उनको कैटर करने के लिए आ, जो ए टी एम्स है उसकी तरफ मोड़ दिया जाएगा एम यू टी एस है उसकी संख्या मेरे पास में अभी सियालदा इस डिवीज़न में टोटल चालीस है उसमें से बीस मैंने यहाँ रखे हैं सियालदा के लिए ताकि बीस से हम आसानी से बाहर होल्डिंग एरिया जो बनाया गया है पार्किंग एरिया जो था वो दुर्गा पूजा के दौरान बंद रहेगा तो उसको हम होल्डिंग एरिया में पड़े तो वहाँ जा कर के उसको पैसेंजर को टिकटिंग के लिए विंडो पे भी नहीं आना पड़ेगा हम वहीं उसको टिकट दे, दे देंगे उसकी आवश्यकता के अनुसार ये प्रफुल गेट प्रफुल गेट जो है ये एकदम आ, जो पैसेंजर है उसको आसानी से एक्सेस देगा प्लेटफॉर्म पर एक दो तीन चार पाँच छः तक ईजीली ताकि उसको उस प्लेटफॉर्म की अगर भीड़ भी है तो उसका सामना नहीं कराना पड़ेगा ये सबसे बड़ी और ये दुर्गा पूजा नहीं ये हमेशा के लिए परमानेंट हो गया है तो ये सुविधाएं आगे भी इसमें हम जो प्रफुल गेट है उसके ऊपर जो स्पेस है इन फ्यूचर हम इसको एज ए कैटरिंग कैफ़े के रूप में डेवलप कर रहे हैं ताकि कुछ रुकना भी पड़े पैसेंजर को जो हमारे मेल एक्सप्रेस के रहते हैं उनको ये सुविधा प्राप्त हो सके और जो मेरा व्यक्तिगत जो फीलिंग है कि एकदम आप पूरी तरीके से स्टेशन से बाहर से ही टिकट ले रहे हैं ऐसा अनुभव इस प्रफर गेट से होगा तो वो एक बहुत बड़ी चीज पैसेंजर को राहत देगी उस भीड़ से एक मुक्ति करने के लिए ये प्रफर गेट करेगा मैं सीनियर सियालदा सियालदह जसरामीना okay. पारिवारिक सकेले सुस्तो थकार एकमात्र ठिकाना काचरापारा पॉलीक्लिनिक और नाइट एंजल नर्सिंग होम केनागाटा एकमात्र ठिकाना आगमणी बसंती এখানে আমাদের সবথেকে মানে এখানে আশেপাশে দেখছি একটু খাবার একটু অসুবিধা আমি দেখলাম এখানে একটা একটা চায়ের দোকান তারপরে চায়ের দোকান থেকে ভাবছি ছোট একটা ধাবা করে দিচ্ছি ছোট ধাবা থেকে দেখছি এবার একটু সাজিয়ে এই আস্তে আস্তে করতে করতে এইভাবে হয়ে যাবে আমি নিজেও ভাবতে পারিনি ব্যবহারের জন্য আমাদের এখানে কার পার্কিং থেকে নিয়ে গেস্ট খাবার থেকে নিয়ে বাড়ি এরকম কিছু ব্যাপার যদি থাকে তো মানুষকে বাড়িতে আমরা সার্ভিস দিতে পারবো এইভাবেও আমরা চেষ্টা করব একদম সাধারণ বাইরে থেকে অনেক চিট বেস্টের মধ্যে খাওয়াটা কোয়ালিটিটা সবসময় পাবেন একবার আমি মানুষকে একবারই বলবো কি একবার আমাদের কাছে এসে একবার টেস্ট করে যাবেন দুপুর বেলা থেকে আরম্ভ আমাদের খাওয়া থালা বেঙ্গলি থালা চাইনিজ ফুড সবই আছে একবার এসে টেস্ট করে যাবেন চ্যানেলের চ্যানেলের মাধ্যমে বলি একবার আসুন ধাবা দেখে দেখেন আমার নাম রঞ্জন কেশরি রান্নাঘরকে আরো অত্যাধুনিক ভাবে সাজাতে সমস্ত কিছু পেতে চলে আসুন নৈহাটি গৌরীপুর চৌমাথা বাজার কেসরি লাইট